बीते दिन खेती कानूनों के विरोध में वाल्मीकि भाईचारे वालों राजस्थानी एयरपोर्ट रोड से मार्च करके मोदी सरकार विरुद्ध प्रदर्शन किया गया। इस मौके रोस मार्च के दौरान पुलिस ने मार्च कर रहे वाल्मीकि भाईचारे के आगुओं को रोकया। इस मौके वाल्मीकि आगुओं ने कहा कि खेती कानूनों को लेकर किसानों वालों लगातार संघर्ष किया जा रहा है और दिल्ली साड़ी राजधानी है, सानू ही उत्थे जान नहीं दिता जा रहा और किसानों के उपर सरकार वालों जो तशद्दुद किया जा रहा है उसको लेकर लोगों के अंदर रोष है और जब तक ये कानून रद्द नहीं होंगे उद तक किसानों के नाल संघर्ष करते रहेंगे। मैं करमजीत सिंह गिल नेशनल प्रेसिडेंट गुरु ज्ञाननाथ वाल्मीकि आश्रम आज जिहड़ा साडा समाज अज सड़कां ते उतरिया अज किसानी नूं जरूरत सीगी एक एक जिहड़ा साडा नौजवान आ उहनूं सड़कां ते उतरना चाहीदा ते अज साडा समाज वी वाल्मीकि मजबूत सिंह एकता साडा सारा समाज सड़कां ते उतर आया वा जिहड़े मोदी सरकार दे थोपे गए पंजाब दे तीन काले कानून ने क्योंकि ये तीन काले कानून ही आ साडे जिहड़ी हक्कां दी आवाज़ सीगी साडे हक सीगे ये केंद्र सरकार ने इन्हां कानूनां दी आड़ दे हेठ साडे ढिड दे लत मारन दी कोशिश कीती आ साडे हक खोण दी गल कीती आ क्योंकि जदों अंबानिया दे अडानिया दा कब्जा किते साडे खेतां दे हो गया साडी जिहड़ी नौजवानियां ये बेरोजगार हो जूगी। इन्हां ने बड़ी छेती जिहड़े तरीके नाल पंजाब तों बार बार अपने कब्जे जमाए ने ये पंजाब नूं भी अपने कब्जे हेठ लैना चाहुंदे ने पर यह सूरमियां दी धरती आ यह योधियां दी धरती आ यह गुरुआं दे पीरां दी धरती आ पंजाब दी जवानी ते पंजाब दे जिहड़ा बजुर्ग आ ਉਹ ਕਦੀ ਵੀ ਕੋਈ ਇਦਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਕਰੂਗਾ ਨਾ ਹੀ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਕਾਬਜ਼ ਹੋਣ ਦਿਆਂਗੇ। ਇਹ ਵੇਖੋ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਸ਼ਰਮ ਦੀ ਗੱਲ ਆ ਇਹਨਾਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਵਾਸਤੇ ਉਹ ਕਿੱਦਾਂ ਇੰਗਲੈਂਡ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੋ ਇੰਗਲੈਂਡ ਵਾਸੀਆਂ ਨੂੰ ਜੇ ਕਿਸੇ ਗੱਲ ਤੋਂ ਕੋਈ ਕਾਨੂੰਨ ਤੋਂ ਇਤਰਾਜ਼ ਹੋਵੇ ਉਹ ਭਾਵੇਂ ਇਕੱਲਾ ਬੰਦਾ ਜਾ ਕੇ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਦੇ ਅੱਗੇ ਬਹਿ ਜਾਵੇ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਦੇ ਅੱਗੇ ਬਹਿਣ ਤੋਂ ਕੋਈ ਰੋਕ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ ਸਾਡੇ ਹੱਕ ਨੇ ਇਹ ਡਾਕਟਰ ਭੀਮ ਰਾਓ ਅੰਬੇਦਕਰ ਜੀ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸਾਨੂੰ ਦਿੱਤੇ ਹੋਏ ਹੱਕ ਨੇ ਇਹ ਉਹ ਹੱਕ ਖੋਂਦੇ ਪਏ ਨੇ ਇਹ ਦੱਬੇ ਕੁਚਲੇ ਹੋਏ ਸਮਾਜ ਨੂੰ ਹੋਰ ਦਬਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਪਏ ਨੇ। ਤੁਸੀਂ ਵੇਖੋ ਬਜ਼ੁਰਗ ਬੰਦੇ ਦੀ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ 'ਤੇ ਇੱਕ ਬੜੀ ਫੋਟੋ ਵਾਇਰਲ ਹੋਈ ਆ ਜਿਹਦੀ ਇੱਥੇ ਅੱਖ ਦੇ ਥੱਲੇ ਸੱਟ ਲੱਗੀ ਆ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਰਮ ਆਉਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ। ਕਰੋਨਾ ਮਹਾਂਮਾਰੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਦੌਰ ਚੱਲਦਾ ਪਿਆ ਵਾ ਉਹਦੇ ਦੌਰਾਨ ਵੀ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦੇ ਤਸ਼ੱਦਦ ਡਾਂਦੇ ਪਏ ਨੇ ਉਹ ਗਿੱਲੇ ਕੱਪੜਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿੱਦਾਂ ਅੱਗੇ ਪਹੁੰਚੇ ਨੇ ਬੈਰੀਕੇਡਿੰਗ ਕੀਤੀ ਪਰ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਜਵਾਨੀ ਦੇ ਕਿਸਾਨੀ ਨੇ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਤਹਿਸ ਨਹਿਸ ਕਰਕੇ ਜਾ ਕੇ ਦਿੱਲੀ ਨੂੰ ਘੇਰ ਲਿਆ। ਅੱਜ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਆਗੂ ਨੇ ਭਾਜਪਾ ਦੇ ਆਗੂ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਬੌਂਦਲੇ ਪਏ ਨੇ ਅਤੇ ਉਹ ਵੀ ਦਿਨ ਦੂਰ ਨਹੀਂ ਜੇ ਜਦੋਂ ਇਹ ਸਾਡੇ ਸਮਾਜ ਦੇ ਅੱਗੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦੇ ਅੱਗੇ ਝੁੱਕ ਕੇ ਤਿੰਨੇ ਦੇ ਤਿੰਨੇ ਕਾਨੂੰਨ ਵਾਪਸ ਲੈਣਗੇ। ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਵਾ ਜਦੋਂ ਗੋਰਿਆਂ ਦਾ ਕਬਜ਼ਾ ਸੀਗਾ ਉਹ ਗੋਰੇ ਵੀ ਸਾਡੇ ਮੁਲਕ ਨੂੰ ਛੱਡਣਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਉਹ ਸਾਡੇ ਯੋਧਿਆਂ ਦੇ ਸੂਰਬੀਰਾਂ ਨੇ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਦੇ ਕੇ ਗੋਰਿਆਂ ਨੂੰ ਉੱਥੋਂ ਪਹੁੰਚਾਤਾ ਪਹੁੰਚਦੇ ਫਿਰ ਸਾਡੇ ਆਪਣੇ ਨੇ ਇਹ ਮਤ ਸੋਚਣ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਤਰੀਕਾ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਦੀ ਹੱਕ ਨੂੰ ਦਬਾਉਂਦੇ ਪਏ ਨੇ ਇਹ ਆਪਣੇ ਕਿਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਪਲੈਨਿੰਗ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਫਲ ਹੋ ਜਾਣਗੇ ਨਹੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰਾਂ ਦੇ ਅੱਗੇ ਕੂੜਿਆਂ ਦੀਆਂ ਟਰਾਲੀਆਂ ਦੇ ਟਰਾਲੀਆਂ ਲਾਵਾਂਗੇ ਢੇਰ ਲਾ ਦੇਵਾਂਗੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਫਲੈਸ਼ਾਂ ਨਾਲੀਆਂ ਗਟਰ ਸੀਵਰੇਜ ਸਾਰੇ ਸਫਾਈ ਬੰਦ ਕਰ ਦੇਵਾਂਗੇ ਮਜਬੂਰ ਕਰ ਦੇਵਾਂਗੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਅੱਗੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗੋਡੇ ਟੇਕਣੇ ਪੈਣਗੇ ਅਤੇ ਉਹ ਵੀ ਦਿਨ ਦੂਰ ਨਹੀਂ ਜਦੋਂ ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਖੁਦ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਜਵਾਨੀ ਦੇ ਕਿਸਾਨੀ ਨੂੰ ਅਪੀਲ ਕਰਨਗੇ ਅਤੇ ਬੇਨਤੀ ਕਰਨਗੇ ਆਪਣੀ ਗਲਤੀ ਨੂੰ ਮੰਨਣਗੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਗਲਤੀ ਦੇ ਨਾਲ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਗਲਵੇ ਨੂੰ ਹੱਥ ਪਾਲਿਆ ਸੀਗਾ। ਲੇਟ ਨਹੀਂ ਇਹਨੂੰ ਲੇਟ ਨਾ ਕਹੋ ਲੇਟ ਕਿੱਦਾਂ ਵਾ ਅੱਜ ਵੀ ਸਾਡੇ ਕਿਸਾਨ ਦਿੱਲੀ ਨੂੰ ਕੂਚ ਕਰਦੇ ਪਏ ਨੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਹਵਾਈ ਅੱਡੇ ਨੂੰ ਮੁਕੰਮਲ ਤੌਰ 'ਤੇ ਬੰਦ ਕਰਾਉਣਾ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਵਾ ਮੇਨ ਮੋਟਿਵ ਆ ਅਸੀਂ ਬੰਦ ਕਰਾਵਾਂਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਹਰੇਕ ਵਰਗ ਨੇ ਢਿੱਲ ਦਾ ਜ਼ੋਰ ਲਾ ਲਿਆ ਵਾ ਜਿੱਥੇ ਸਾਡਾ ਸਮਾਜ ਆ ਜਾਂਦਾ ਵਾ ਵਾਲਮੀਕ ਮਜ਼ਬੀ ਸਿੱਖ ਭਾਈਚਾਰਾ ਆ ਜਾਂਦਾ ਵਾ ਅਤੇ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਮਜਬੂਰ ਹੋ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕਈ ਗੋਡੇ ਟੇਕਣੇ ਪੈਂਦੇ ਆ।
पिछे जे मीडिया के भी सारे तुम पता ही आ इन्होंने शड्यूल कास्ट एक्ट के अमेंडमेंट करने की कोशिश की सी। हालात वेख ले सके, पूरा हिंदुस्तान बंद करता ट्रेना बंद हो गई सगिया। फिर साढ़े वीर नछत्र नाथ की रहनुमाई हेठ चलन वाली संस्था के दास नैशनल प्रेजिडेंट की सेवा निभा हो विचार किया कि अज असी इंटरनेशनल एयरपोर्ट अमृतसर का घराव करा तो मोदी सरकार को चेतावनी दे रहे हैं कि अज भी समा संभल जा जे अज भी तुसी कानून वापस ना ले आने वाले समय के इंटरनेशनल एयरपोर्ट अमृतसर के नाल नाल पंजाब के जिन्हें भी एयरपोर्ट आ मुकम्मल तौर पर बंद करा देंगे। मैं बीबी राणी तीर्थ तो आई हाँ। तो जो किसानों वास्ते नाल धक्का हो रहा है बहुत ज़्यादा घटिया रोग है। ये किसान सारे वास्ते ही रोटी रोजी कमाता है तो ये जड़ा मोदी सरकार है धक्का कर रहा, बहुत ज़्यादा धक्का कर रहा। ये धक्के तो रोकया जाए नहीं तो यह जरा धरना वा जारी रहेगा। ये बिल्कुल ये जड़ा धरना वा हटूगा नहीं जिन्ना चर मोदी सरकार कीतियां हुई गुनाहों नूं माफ़ी नहीं मंगता। क्यों परजा दे सिर ते सरकार बनती है भावें जट होवे ते भावें मजहबी होवे भावें कोई भी बलादरी होवे सरकारां रलियां बनदियां ते अज सरकार उठ के ते जे आपां नूं तंग करदी आ ते सारे सड़कां ते आ जाणगे। एयरपोर्ट रोकिया जाऊगा जो बच्चा बच्चा जाके एयरपोर्ट से टिक जूगा वो तो जाके जो उन्हें को होगा करे ये उन्होंने शोशाबाजी पंजाब पुलिस डराउंदी है ये डराउंदी है साडे लोगों को डराउंदी है भज भुज जान बच्चे बच्चे आए गलबात नहीं मनी जाऊगी। ये जो वाल्मीकि जिन्हें भी शेर आए आ ये अपनी हाँ जी जय वाल्मीकि जी मैं नछत्र नाथ शेरगिल अज जिहड़े आ ओह काले कानून जिहड़े आ ओह पंजाब ते पिछले लंबे समय तो साडी किसानियत नूं साडी जवानी नूं साडे किसानां नूं जिहड़ा रोलन लई इन्हां ने सड़कां ते जिहड़े साडे ते थुब्बे आ असीं इहदा कड़े शब्दां च विरोध करदे आ। अज जिहड़ा असीं इंटरनेशनल एयरपोर्ट जिहड़ा उहनूं असीं बंद करन लई आए हाँ असीं बंद करके रहांगे क्योंकि जिहड़ा अडानी ते अबानी दीआं जिहड़ीआं फ्लाइटां चलदीआं ने ये सारा जिहड़ा आ ये उहदे खिलाफ़ जिहड़ा आ असीं वड्डे लेवल ते जिहड़ा आ उह बंद करांगे एयरपोर्ट आ रही रहांगे जी जिन्ना तक काले कानून वापस नहीं लै जांदे असीं उन्ना तक जिहड़ा आ लगातार जिहड़ा प्रदर्शन चलदा रहेगा। कुछ साडीआं लोकल मंगां वी ने उन्हां दे मुतालक वी जिहड़ा ये जिहड़ा प्रदर्शन हैगा यही जी वड्डे पद्धर ते जिहड़ा आ असीं प्रदर्शन करांगे होर भी संगतां नूं असीं अपील करांगे ते वध तों वध आउण असीं पूरे पंजाब दे हरेक एयरपोर्ट नूं बंद करांगे जेकर इत्थे रोक लैंगे पूरे पंजाब दे एयरपोर्टां नूं जे लोड़ पई असीं दिल्ली भी जिहड़ा एयरपोर्ट बंद करांगे। दसना चाहना भी लगातार साडा जिहड़ा प्रदर्शन चल रहा लगातार असी किसानां दे हक च मजदूर साडा किसानां दे हक च खड़ा साडा परिवार जिहड़ा किसानां दे हक च खड़ा असी किसानियत दे नाल आ क्योंकि किसानी दा गल नहीं ये मेरे परिवारां दे ढिड्डां दे उत्ते डाका पिया है क्योंकि जेकर प्राइवेट सैक्टरां दे हत्थां दे विच ये सरकार सारा कुछ दिंदी है तो जिहड़ी कणक 18 रुपए किलो सरकार लैके मेरे मजदूर परिवारां नूं जिहड़ा आ उह नीले काटा राही 2 रुपए किलो दिंदी है तो जेकर उह प्राइवेट सैक्टर जिहड़े आ उह 18 रुपए लैके उह 25 रुपए देणगे तो मेरा मजदूर परिवार मेरे गरीब परिवारां दे उत्ते अत्याचार किया जा रहा है। ये कानून जिहड़ा है ये कल्ला किसानां दे उत्ते नहीं ये साडे मजदूरां दे उत्ते भी जिहड़ा थुब्बिया गया है। असी मजहबी सिख वाल्मीकि समाज जिहड़ा इन्हां कानूनां दा बाइकाट करदा है अते असी वड्डे पद्धर ते जिहड़ा उह प्रदर्शन करांगे पंजाब दे विच असी अपने किसानां दे नाल है। ਹੈਗਾ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਲੇਟ ਕਿਉਂ ਲੇਟ ਕਿਉਂ ਕੀਤੇ ਗਏ ਜੀ ਉਦੋਂ ਤੋਂ ਹੀ ਲੱਗੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਤੇ ਆਪਣੇ ਸਮਾਜ ਦੇ ਨਾਲ ਹੈਗੇ ਕਿਸਾਨੀ ਸਾਡੀ ਦੇ ਨਾਲ ਹੈ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਕਿਸਾਨ ਭਰਾਵਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੈ ਸਾਡੇ ਮਜ਼ਦੂਰ ਪਰਿਵਾਰ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਉਹ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੈ ਲਗਾਤਾਰ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਮਜ਼ਦੂਰ ਹੈ ਉਹ ਦਿੱਲੀ ਨਹੀਂ ਗਿਆ ਹੈਗਾ ਸਾਡੀਆਂ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਦਿੱਲੀ ਬੈਠੀਆਂ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਆ ਉਹ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜਾ ਯੋਗਦਾਨ ਵਾਲਮੀਕਿ ਮਜ਼ਹਬੀ ਸਿੱਖ ਸਮਾਜ ਵੱਲੋਂ ਅਸੀਂ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਤੋਂ ਪੂਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਸਾਰੇ ਏਅਰਪੋਰਟ ਜਿਹੜੇ ਆ ਅਸੀਂ ਬੰਦ ਕਰਾਂਗੇ ਜੇਕਰ ਸਾਨੂੰ ਇੱਥੇ ਨਾ ਬੰਦ ਕਰਨ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਆ ਇਹ ਜਿੰਨਾ ਮਰਜ਼ੀ ਰੋਕ ਲੈਣ ਅਸੀਂ ਜਾਣਾ ਹੈਗਾ ਅਸੀਂ ਬੰਦ ਕਰਨਾ
क्योंकि लगातार करांगे क्योंकि साडे ढिड्डा दे उत्ते डाका है साडे पंजाब गुरु ग्रंथ आश्रम अमृतसर वालों अज का यह जो केंद्र सरकार ने खेती के खिलाफ कानून बिल पास किए हैं और विरोध में यह धरना लाया गया है। ये धरना जो साढ़े एयरपोर्ट है उन्होंने रुकने वास्ते लाया पर असी इतने इंतजाम किए कि इतों अगे ना बढ़ सकन जो कोई जेकर धरना देना तो इतने बैठ के दे शांतिमय ढंग ने दे एयरपोर्ट से भी बैरीकेड की हुई है असं साडा यही है भी यह शांतिपूर्ण अगर कोई प्रोटेस्ट करना चाहते हो तो इतने बैठ के कर सकते हैं। कर भी इन्हों बहुत समझाया जा रहा है और कई पा भी रहे असं उन्होंने दस भी रहे हैं क्योंकि कोरोना का बच्च किसी भी हो सकता है बाद मुश्किल आ सकती है। अगर उन्होंने बैरीकेडिंग जोड़ा वा तोड़न की कोशिश की जाती है तो उन्होंने रोकने की प्रबंध साढ़े वालों पुलिस के काफ़ी पुख्ता प्रबंध किए गए बहुत भारी तादाद में फोर्स लाई गई है ताकि कोई इस तरह की कोई घटना ना वापर सके। आवाजी कॉम टीवी अमृतसर तो ललित शर्मा की रिपोर्ट।